एफर्टिंग लेवल कितना है, बहुत ज्यादा। ये है जहाँ हम लोगों ने स्टे किया है। तो लीची का बोलना है, हम पहले जाएंगे और हम अपनी जगह ले लेंगे। सो अभी हम लोग जाने लगे हैं हमारे जो जहाँ हम लोग ने स्टे किया है, या उसके पीछे ये रिवर है, पार्वती रिवर, वहाँ जा रहे हैं। ज़्यादा आगे तक जाना अलाउड नहीं है क्योंकि वहाँ का फ्लो एकदम से बढ़ जाता है और मैं नहीं चाहती कि कोई भी मर जाए इन लोगों में से। रुक जाना। हाँ, मैंने LOC क्रॉस कर ली है, तो वहाँ बॉनफायर करने का भी है, बट हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि वो सुबह ही अलाउड है। और सुबह कौन करता है बॉनफायर, रात को अलाउड नहीं है। हम लोग तो खुश हो गए थे यार रात को बॉनफायर करने को मिलेगा, बट नहीं। और मुझे यहाँ कुछ मिला, मैं बताती हूँ। कुछ नहीं है, वही है पाइन का। ये मुझे बड़े अच्छे लगते हैं यार, कोन्स। देना, मैं मना थोड़ी ना करूँगी। लीची के पैर में लग चुकी है, लंगड़ी हो चुकी है लीची। नहीं खा लिया मैंने, बहुत तेज लगती है मुझे। ठीक है, बेचारी मेरा ही शूट कर रही थी। इसके ऊपर लकड़ी का इतना बड़ा गैंडा से कुछ गिर गया। और अब आप लोग मुझे देखना बंद करो और मैं व्यू दिखाती हूँ आपको। यहाँ की मिट्टी कैसी है, मैं भी जा रही हूँ। बहुत ठंडा है। हमारे पीछे ये सुंदरू मुंदरू भी आया पानी पीने, कितना अच्छा लग रहा है यार। अब आपको हमारी टैनिंग समझ में आई कितनी हुई है। अंगूर बन के आए थे, किशमिश बन गए अब हम। बाकी सारे हमारे लोग दिख ही नहीं रहे। ये लोग बैठे रहते हैं यार, एंजॉय करते ही नहीं है। वापस हम उसी जगह पे आ गए यार, बिल्कुल मन ही नहीं कर रहा था जाने का। हाय, ये मैं नीचे जा रही हूँ जहाँ मेरे भाई बैठे हैं। ठंडा ठंडा पानी है यार, बहुत मजा आ रहा है। और थोड़ी चचती गल कर लिया कर। और मैं कह रहा सी जगह बहुत चंगी है। हाँ, मजो आ गयो। मस्त करती है लेकिन गुस्सा नाक पे चढ़ा हुआ है, लेकिन फिर थोड़ी देर शांति में जाता है। हाँ, तो अगर मुझे गुस्सा आए ना तो मुझे स्पेस देना थोड़ी, फिर मैं अपने आप नॉर्मल हो जाती हूँ। ठीक है। तो ये पागल हो गए सब लोग यहाँ पे। ये तो मैंने भी नहीं देखा था इसका डांस कभी भी। सर सर बिग फैन। सर एक सेल्फी प्लीज सर। मैं बता नहीं सकती मुझे कितना मजा आया। 3 दिन में हम लोगों को छोड़नी है यार ये जगह, और आज हमको ये जगह मिली यार, बहुत बुरा लग रहा है यार। अब तो 3 दिन में सोऊंगी नहीं, बॉर्नविटा ले लिया है मैंने। ऐसे कौन फोटो @Mohit.024 ओनली गर्ल्स कैन फॉलो बोल दे। देखिए कौन सबसे देर तक पानी में डूबा रहता है अपना पैर। ठीक है, चल 1 2 3 स्टार्ट। पूरा, अरे एक पैर यार, निकाल ही नहीं रही है, तो मैं सोच रही हूँ कि मैं निकाल लूँ। मेरी वजह से फालतू उसकी तबीयत खराब हो जाएगी, तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। मैं नहीं निकालने वाला। देखो अब जाने के लिए बोल रहे हैं ये लोग, तो हम साथ में निकाल रहे हैं। हम दोनों जीत चुके हैं। ठीक है, मैं मतलब पानी क्यों फेंक रहा है, तू पागल है क्या मेरे? नहीं मत फेंक यार, कपड़े गीले हो जाएंगे। कंटेंट नहीं चाहिए मुझे ऐसा। 1 2 चल, निकालने की धोखा तो नहीं। नहीं, मैं नहीं दूंगी। आई स्वेयर ऑन राम जी, मैं धोखा
हाँ, जो धोखा देगा, जो पैर नहीं निकाला, क्योंकि देखो मुझे नहीं निकालना, मुझे कुछ भी नहीं हो रहा। आई स्वेयर ऑन गॉड, मुझे कुछ भी नहीं हो रहा है। पर अब ये लोग बोल रहे हैं यहाँ से जाना है कहीं और तो हम निकाल रहे हैं। और जो धोखा देगा उसको 500 रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा। चलो बस, हाँ आज का खाना वही देगा। 1 2 3। मैं धोखा नहीं देती हूँ कभी। इधर की जो रेत है ना, एकदम इतनी ज़्यादा अच्छी, ठंडी ठंडी सी है, इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा है एकदम। जो पैर दुख रहे थे ना, हम लोगों ने इतनी ट्रैकिंग करी, मसल सोर थी, पता नहीं क्या है यहाँ पे। कहीं भी जाओ ना, सब अपने आप ही ठीक हो जाता है। जैसे खीर गंगा अब हम लोग गए थे, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट, क्योंकि मेरे लिए तो डिफ़िकल्ट था, मैंने कभी ट्रैकिंग नहीं करी है, ऐसी वाली तो नहीं करी है, बट ऊपर जाते से ही सारा दर्द भूल गए। ऐसी वाईचन में हुआ था, वाईचन की ज़्यादा स्टीप रास्ता था, वहाँ भी यही हुआ था। वहाँ तो एक नेक्स्ट लेवल पीस है यार पता ही नहीं चल रहा है यार। 3 दिन बचे हैं बस, हम लोग 12 दिन के लिए आए थे और अब मुझे बहुत दुख हो रहा है यार। वही वापस बोरिंग लाइफ। कोई बात नहीं, मैं एक और ट्रिप प्लान करूँगी। पर क्या दिमाग चलता है यार। अच्छा है मम्मी मुझे 12 बादाम रोज़ खिलाती है, अच्छा है मेरा दिमाग चला। और मुझे इस प्लेस का नाम एकदम से क्लिक किया जब मैं वॉशरूम गई थी तब। फिर वॉशरूम में मेरा दिमाग ज़्यादा अच्छे से चलता है यार, हल्के हो जाते हैं ना वहाँ पे। सुसु करने गई थी, ज़्यादा कुछ नहीं। और मुझे वहाँ एक क्यूट सा पोनी दिख रहा है, पर ये इसमें आएगा नहीं वीडियो में, तो मैंने बोल दिया तो मान लो तुम। हम मस्ती करके हम लोग जा रहे हैं चेक इन करने, जहाँ हम लोगों ने स्टे किया। वो सर इतने अच्छे हैं, हम लोगों को ऐसे ही आने दिया बिना चेक इन किए और बोला कि आप इंजॉय करके आ जाओ, मस्त घूम के आ जाओ, फिर कर लेना चेक इन। तो अभी हम लोग जा रहे हैं, भूख लग गई है तो लंच करेंगे। ब्रेकफास्ट किसी ने किया नहीं है, क्योंकि जो हम लोगों ने कल एप्पल्स तोड़े थे वही खा लिए थोड़े बहुत। प्रॉपर एकदम ब्रेकफास्ट किया नहीं है, थोड़ा बहुत ही खाया था। और उसके बाद फिर हम लोग निकलेंगे घूमने के लिए, शॉपिंग करनी है घर वालों के लिए, मामा पापा के लिए और सबके लिए कुछ ना कुछ लेना है मुझे, जो मेरा फेवरेट काम है शॉपिंग करना। उसके बाद कल का जो प्लान है वो ये है, वो एक्चुअली आज का होता, बट आज हम लोग उठने में थोड़ा हम लोगों ने आलसी कर ली, तो बाइक राइड के लिए जाएंगे। तो उसके लिए भी देखना पड़ेगा बाइक मिलेगी या नहीं मिलेगी, वो भी जल्दी उठना पड़ेगा उसके लिए, क्योंकि पहले ही सारी फिर बुक हो जाती है बाइक्स। या मेरी ना आवाज़ इग्नोर किया करो, बहुत गंदी आती है मुझे पता है। देखो कितनी सुंदर जगह है यहाँ। हम लोग हमारा लंच कर रहे हैं, लंच हम शाम के टाइम पे कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग अभी चिल कर रहे थे और किसी को अभी भूख नहीं लग रही थी। व्यू देखो, व्यू देखो, और इतनी सनलाइट है, लेकिन है ना वो एक भीनी भीनी सी होती है ना धूप, वैसी है। बहुत अच्छा लग रहा है, हल्की हल्की धूप है, ठंडी ठंडी हवा है, और हम यहाँ लंच करेंगे। और मुझे सबसे ज़्यादा यहाँ का क्या अच्छा लगता है, ये फ्लैग्स यार, इतने कूल, इतने सुंदर, मतलब कहीं भी लगा दो सुंदरता बढ़ा देती है किसी भी चीज़ की। तो हम लोग जब तक लंच आ रहा है तब तक हम लोग ऊनो खेल रहे हैं, जो कि हमारा फेवरेट गेम है, बट चीटिंग बहुत करते हैं यार ये लोग। बिना चीटिंग के खेलेंगे ना तो मुझे सुख की प्राप्ति होगी। अब पैसे वाला खेलूंगी ना, फिर देखना चीटिंग करके बताना। जुआ नहीं है तब तो और चीटिंग होगी। एक ये सबसे बड़ा चीटर है, और ये चीटर है, और एक ये चीटर है। ये लोग कार्ड्स ऐसे उड़ा उड़ा के फेंक देते हैं। तुम लोगों ने रिवर साइड में भी चीटिंग करी थी। ऊनो खेलने लगे हम लोग, और देखना भी बहुत चीटिंग होगी। ये यार इसको इसके साथ क्यों बिठाया है यार? जिसने चीटिंग करी उसकी टट्टी रह जाएगी। यहाँ पे हाथ ऊपर रखना सब बेटा। ऊनो खेलने आए। लंच आ चुका है और कुछ लोगों से सब्र ही नहीं हो रही है यार, खाए जा रहे हैं यार। बहुत भूख लग रही है। नॉर्मल सिंपल घर का खाना, बहुत ज्यादा अच्छी खुशबू आ रही है। चुका है पनीर, आलू जीरा, सैलेड एंड रोटी। मैं अब ज्यादा कुछ नहीं बोल रही, मुझे बहुत भूख लग रही है ना। फिनिश, परमानंद का अनुभव हो रहा है। आधी रोटी में सांसें भरने लग जाता है, लंबी लंबी गहरी गहरी। और आज 4 रोटी और इसने राइस। अभी वीडियो ना आ रही ना, गंदी बात नहीं होती है, ये भारत की संस्कृति है। अब हम लोग जा रहे हैं वापस मेन कसौल में कुछ कुछ लेने। यार क्या लो क्या नहीं लो ना समझ में नहीं आता। बहुत ज़्यादा मुझे शॉपिंग करना बहुत पसंद है, जो मेरे काम की चीज़ भी नहीं है ना उसको भी मुझे लेना पसंद है। तो अभी मुझे थोड़ा सा संभल के करना पड़ेगा, क्योंकि मैं फालतू चीज़ें उठा लेती हूँ, मैं गिरती हूँ अभी, और फिर मुझे बाद में बड़ा दुख होता है। सुनना, तुझे पता है ना मैं अनशन चीज़ें उठाती हूँ, तो तू मुझे कंट्रोल करना। बाय द वे, सेकेंड डे ऑफ नवरात्रि। जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी। तू मुझसे दूर रह,
इसको मुझसे दूर रहे। ये खास रहा था यार, इसको मुझसे दूर वो करो ना को। बिल्ली ने पता है अभी कर दिया, इस डॉगी को डरा के भगा दिया। ये बिल्ली तो एकदम मेरी जैसी है। देखने को मिलता है कि शिकारी कितना भी ज्यादा खतरनाक हो, अगर आपने उसको आंख दिखा दी है और पंजा दिखा दिया है तो शिकारी आपसे डर जाएगा। तो अपने जो शिकारी होते हैं, मतलब शिकारी नहीं, जो आपसे जो भी होते हैं यार, डरना नहीं चाहिए। बस इन शॉर्ट ये है कि जिंदगी में डरो मत, सब करो, रिस्क लेके भी करो, कहीं कुछ ना कुछ तो मिलेगा, नहीं मिलेगा तो कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक है, लाइफ लेसन नंबर 1। बाय। होंगे बिना चैनल के हम लोग ब्लॉग कर रहे हैं। जब चैनल बनेगा ना तो हम मैसेज कर देंगे, तो आप सब्सक्राइब करना, लाइक भी करना, शेयर करेंगे। हाँ बिल्कुल। हम लोग बस शॉपिंग वॉपिंग तो करने आए थे, लेकिन पहले पूरा मार्केट एक्सप्लोर करेंगे, अच्छे से देखेंगे कि कहाँ कैसा मिल रहा है। क्योंकि वैसे हमारी एक फिक्स शॉप तो है, एक भैया जो बहुत अच्छे हैं, सुनील भैया, वो आप देखोगे व्लॉग में, उनके पास सब कुछ मिल जाएगा। कल वापस आएंगे हम लोग शॉपिंग करने, क्योंकि शॉपिंग के लिए हमने 3 दिन रखे हैं। अब यहाँ व्लॉग बनाने में शर्म नहीं आ रही यार, मैं व्लॉगर बन चुका हूँ यार। तरक्की कर रही है हमारी बच्ची, जल्दी आगे बढ़ेगी। शर्म है, अब भूल चुका हूँ अब मैं यहाँ आके। पढ़ रहा, मैं एकदम घोड़े की तरह चल रहा हूँ, जो ऐसे जो चलता है ना एकदम सीधे, जिसको आसपास का कुछ नहीं दिखता है। मुझे शर्म नहीं आ रही है व्लॉगिंग करने पर। जो बड़ा हो चुका है उसको दीपिका दीदी के लिए गिफ्ट लेना। हमने एक स्ट्रीट तो कम्प्लीटली एक्सप्लोर कर ली है पूरी, कि कहाँ क्या क्या मिल रहा है, किस रेट में मिल रहा है। मेरे जैसे लोग ना देखते ही नहीं है यार, सब उठा लेते हैं। मैं बहुत पागल हूँ, पर लीची है ना तो वो मुझे कंट्रोल कर रही है। ये पता नहीं, नाम नहीं पता, ये वाली शॉप पर आए जहाँ की बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें दिख रही है। तो एक और चीज़ ले लिए। अब ये वाली पीछे दिख रही होगी, ये वाली शॉप से लिए। तो यहाँ है जर्मन बेकरी, और यहाँ से हम लोगों ने लिया है एप्पल पाई, जो दिख नहीं रहा है क्योंकि ये खड़ा हुआ है। बनाना सॉरी, बनाना पाई, मैं खुद ही भूल गई थी। अरे बनाना पाई देखो, यहाँ व्लॉगर की शॉपिंग चल रही है। हाँ ये रहा, लीजिए, चेक कीजिए। वही साइज है, कैमरे में आ रहे हैं, पूरे अच्छे से चेक कीजिए। नहीं, मुझे भरोसा है भैया आपको। मैंने बहुत सारी चीजें ली है भैया। हैवी डिस्काउंट, आज तो हैवी मेरे को कम डिस्काउंट यार। नहीं, आप यूट्यूब से कमाएंगे ना, अभी कमा। सही बात है, गेस करके उठाइए। बहुत मजा आ रहा है, बताओ ना। अब आज लगा शॉपिंग करने। ये देखो, ये हमारे यहाँ के कुत्ते। So, मैंने अपने पापा के लिए जैकेट लिया है। ओए, किसने लिया है? पैसे कौन दे रहा है? पैसे कोई भी दे। ये पोंचो जो है वो अभी डिसाइड करेंगे। मम्मा को वो दिया है अभी, इसका पिक्चर पता नहीं पसंद आएगा कि नहीं। और एक और मफलर लेंगे हम पापा के लिए। हम मफलर हमने लिया है, जैकेट मैंने लिया है। क्या कर रहे हैं, रोड पे बॉल खेल रहे हैं। ये देखो, हाय कितना क्यूटी है यार। भाग गया यार। बहुत हवा टाइट हो गई है मेरी, मैं बहुत थक चुका हूँ। मुझे खाने के लिए चाहिए कुछ ना कुछ। वो भैया इतने अच्छे कि वो अभी हमको हमारे होटल छोड़ेंगे, कि हम लोग को भी रात में बस या टैक्सी नहीं मिलेगी तो, जो कि बहुत अमेजिंग है। बहुत अमेजिंग, खेलने में ऐसा मजा आ रहा था। नेपाल में चीजें बहुत महंगी मिलती है ना? ये स्कॉर्पियो कितने की मिलती है नेपाल में? ये वहाँ पे 72 से 82 लाख तक। और इतने में हम रेंज रोवर उठा ले। नाकाबंदी जो भेड़ों की नाकाबंदी। सब बैठ के अभी थोड़ा एक दूसरे से ब्रेक ले रहे हैं और अपने फोन में लगे हुए। तो चलो अब कल करेंगे व्लॉगिंग। गुड नाइट। किसी को नींद नहीं आ रही है। गाइस, आपको सुनाई दे रहा है ना, फटी पड़ी हुई है वो। गाइस, मुझे बहुत डर लग रहा है। अजीब सी आई थी ना, पता नहीं कैसे बीच में खतरनाक आ रही थी। दिमाग खराब हो रहा है। अभी तो नहीं आई। नहीं, एक अजीब से आई थी। भैया भूत है, कसम से आई थी। तुम 2 मिनट चुप रहो। तुम लाने की नहीं है, मतलब
हाँ यही सेम यही आवाज है। लीजी तेरा फटिंग लेवल कितना है? बहुत ज्यादा। तो हंस क्यों रही है? रोना यहाँ क्या यहाँ पे? तेरे को नहीं डर लग रहा? मैं वही सुनने की कोशिश कर अब तो दरवाजा बंद नहीं करूंगा, ठीक है ना? कोई आना मत। बीच में 2 बार आई थी आवाज, मैंने एक बार सुनी है। अब तुम लोग शोर करते हो तो वो वीडियो में भी कैप्चर नहीं हो पाई है यार। जय बजरंगबली यार, मेरे को गूज़बम्स आ रहे हैं। मेरे को सुसु आ रही, लेकिन अब मैं नहीं जाऊंगी। मैं भी नहीं जा रही अब। मेरे को वो सच में कसम से मुझे आवाज आई। मुझे 2 बार आवाज आई, और जोजो को आवाज आई थी ना तब भी मुझे आई थी, और जब तेरे को आई थी ना तब भी मुझे आवाज आई। और है ना, ये बिल्लियों की नहीं थी आवाज, बिल्लियों के साथ कुछ और की आवाज थी। भाई तेरे जय बजरंगबली। मेरा बैग उठा के पिंटू फटी यार, वो ये औरतों की रोने की आवाज आई है यार। मेरी फटी लिटरली। प्लीज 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 कर्टन लगा दे, प्लीज कर्टन लगा दे। हनुमान चालीसा बजा दो। मैं हनुमान चालीसा बजा। भाई रोने की हाँ रोने की मुझे सच में सबको आई है आवाज। सबको आई है। ये देखो ये धागा नहीं। इसके कंटेंट की ये साला भूतों में खा रहा है। डर लग रहा है। और यही तो है ब्लॉगर्स लाइफ। देखा भी आई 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 आई। मैं तो ये ध्यान मत दो यार अपन लोग सब साथ में एक ही बेड पे सो जाएंगे। हाँ यार प्लीज यार, मैं नहीं सो पाऊंगी अकेले। चुप रहो चुप रहो चुप रहो चुप। प्लान था कोई भूत वूत नहीं है सालों का। अरे यार मुझे उसका बच्चे का मुंह ही मत दिखाओ। उस साइड से कैसे आ रही थी? बिल्लियों के कैसे आ रही थी? बिल्ली की ओरिजिनल है, बिल्ली की ओरिजिनल। बिजली की तो बिल्ली मैंने इसको बोला ना अभी, अरे बता दे मत कर, रोने लग जाएंगे भाई। मेरा तो नींद वींद सब गायब हो गया यार। ऐसा मजाक मत करा करो यार। उधर आवाज पता नहीं किसकी आई। लाइट बंद कर दो। नहीं मेरे को सुसु आ रही है यार। यार मेरे को ही जाना पड़ेगा ना, जाना तो मेरे को पड़ेगा उसके साथ। चल मैंने कसम खा ली है, मैं किसी को नहीं डराऊंगा लाइफ में। यार नहीं मत करो यार ऐसी आवाज। लीची रिवेंज टाइम। यार लीजिए प्लीज, लीजिए तुझे कसम है कि तूने अगर लाइट बंद करी है। नहीं लाइट नहीं बंद करूंगी, बस डराऊंगी। उसकी शक्ल देखो यार। पानी की आवाज आ रही है यार। तो पानी की आवाज नहीं आएगी तो क्या आएगी? तो चलेगा कुछ नहीं। वहाँ वो विंडो भी है। मैं तो उधर देखा और फिर तेरे को देखा, तू इसलिए मैं यहीं खड़ी रहेगी, ये बंद मत करना। बंद यही बिल्कुल हूँ। नहीं। यार प्लीज अरे यार क्यों चला रही हो? यार करने दो यार। अबे गेट लगा।